उगाया हुआ ये पत्ता आपके फार्मेसी के बहुत सारे पैसों को बचा सकता है, जैसे कि आपके पीरियड्स के पेन में, डाइजेस्टिव इश्यूज, chronic allergies, dandruff and skin issue में it really helps. Everybody calls it अजवाइन का पत्ता, but it is not अजवाइन का पत्ता. Actually, it is called Indian borage or Mexican mint, but it smells like अजवाइन. इसकी बनी हुई हर्बल टी आपके पीरियड क्रैम्प्स और डाइजेस्टिव इश्यूज जैसे कि ब्लोटिंग और फ्लफीनेस में भी बहुत हेल्प करती है, क्योंकि इसके अंदर थाइमोल और एंटी स्पेस्मोटिक प्रॉपर्टीज होती है. अगर आपको कफ है तो आप इसे क्रश करके हनी के साथ लीजिए, और अगर आपका ब्लॉक्ड नोज है तो आप अपने स्टीम्ड वाटर के अंदर इसकी कुछ लीव्स को ऐड कर दीजिए. आप इसको बहुत इजीली कहीं से भी, किसी के भी घर से थोड़ा सा एक श्रब लाकर अपने घर पर उगा सकते हैं. इसके लिए रूट की भी कोई जरूरत नहीं होती. दिस प्लांट इज रियली सुपर बेनिफिशियल विद लो मेंटेनेंस.